हेलो एवरीवन, माय यूट्यूब चैनल विकास मेडिसिन ज्ञान में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है सॉल्वेंट गोल्ड सिरप। इसके यूज, इसके बेनिफिट, इसके साइड इफेक्ट, इसकी स्ट्रेंथ, चलिए जानते हैं डिटेल में। सॉल्वेंट गोल्ड एक इफ्का लेबोरेटरी कंपनी बनाती है। इसके कॉम्बिनेशन की बात करें तो क्लोरफेनामाइड 2 mg, फिनाइलफेरिन 5 mg, पैरासीटामोल 125 mg। इसके यूज की बात करें तो सर्दी खांसी में इसका यूज किया जाता है और बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है इस सिरप का। डॉक्टर इस सिरप को बहुत ज्यादा यूज करते हैं। किन किन कंडीशन में इसका यूज किया जाता है, जैसे सर्दी होना, जुकाम होना, आंखों से पानी निकलना, या फिर एलर्जी होना, या जैसे दर्द होना बॉडी में, या बच्चों को जुकाम या बहती नाक या नाक बंद होना, इन कंडीशन में इसका बहुत यूज किया जाता है और छोटे बच्चों के लिए बहुत अच्छा यूजफुल सिरप है। इसके साइड इफेक्ट की बात करें तो जैसे डायरिया होना, नोजिया होना, वोमिटिंग होना, या फिर हेडेक होना, डिजीनेस होना, या स्लीपनेस होना, ये इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट हैं। इसके पॉपुलर ब्रांड नेम की बात करें तो सॉल्वेंट गोल्ड नाम से आप किसी भी मेडिकल स्टोर से आसानी से मिल जाएगा। और इसकी मैकेनिज्म की बात करें तो पैरासीटामोल एक एनाल्जेसिक एंटीपायरेटिक मेडिसिन है। ये दर्द या बुखार को कम करने का कार्य करती है। इसकी क्लोरफेनामाइड की बात करें तो ये एंटी एलर्जिक ड्रग है। ये जैसे छींके आना या फिर बहुत ज्यादा आंखों से पानी निकलना या एलर्जी होना, ये इसको कम करने का काम करती है। और फिनाइलफेरिन की बात करें, जब डीकंजेस्टेड, जैसे नाक के छोटे सेल, ब्लड सेल्स सिकोड़ने का काम करती है, जो बंद नाक को रिलीफ देने में बहुत ज्यादा आराम मिलता है। इसकी डोज की बात करें तो 3 साल से ऊपर का बच्चा है तो आप 5 ml सुबह, 5 ml शाम, 2 टाइम आराम से दे सकते हैं और बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। मेरा खुद का एक्सपीरियंस है गाइस। और कोई भी मेडिसिन आप अपने डॉक्टर की सलाह, उसके कंसल्ट करने के बाद ही इस मेडिसिन का यूज करें। थैंक यू गाइस। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें।